पवित्र तीर्थ नगरी पुष्कर पर इंद्र देवता आज इतने मेहरबान हुए कि पवित्र पुष्कर सरोवर में 10 फीट पानी की आवक हो गई और पवित्र पुष्कर सरोवर भराव क्षमता से भी ऊपर बहने लगा। ऐसा कई सालों बाद हुआ है जो कि पुष्कर में इतना पानी एक साथ इतनी मात्रा में और कुछ ही घंटे की बरसात में आया है। इंद्र देवता की मेहरबानी के बाद इस मेहरबानी को देखने के लिए पुष्कर एसडीएम देविका तोमर, सामाजिक कार्यकर्ता अरुण पारासर, गोविंद पारासर सहित कई अधिकारी पवित्र पुष्कर सरोवर के किनारे पहुंच गए। वहीं फीडर को देखकर लोग गदगद नजर आए। पुष्कर नगर पालिका की ईओ रेखा जैसवानी आज आई बारिश से अस्त व्यस्त हुई सीवरेज व्यवस्था को देखने के लिए आज सुबह से ही सीवरेज पंप पर बैठी रही और जब तक पंप शुरू नहीं हो गए तब तक चैन की सांस नहीं ली। हालांकि पवित्र पुष्कर सरोवर में पानी के साथ साथ पुष्कर की सड़कें भी दरिया बन गई। कुछ वीडियो व फोटो हम हमारे व्यूवर के लिए लेकर आए हैं। आपको अच्छे लगे तो ज़रूर शेयर करना। दिनेश पारासर, ब्रह्म पुष्कर न्यूज़। पवित्र पुष्कर के ये सुंदर से फ़ोटो और वीडियो जो आप हमारे चैनल पर देख रहे हैं, ये वीडियो और फोटो हमें सुखदेव भट्ट, सामाजिक कार्यकर्ता अरुण पाराशर, विकास पाराशर, शंकर चौहान जो कि वार्ड पंच है, उनके सहित कई लोगों ने भेजे हैं। हम उनका बहुत बहुत तहे दिल से स्वागत करते हैं। जो कटाव है मिट्टी का उतना ज़्यादा है कि जहाँ पंप स्थित है अगर हमने उसको चलाया तो पंप नीचे गिर जाएगा। इसीलिए हमने मलबे के ट्रैक्टर मंगाया है, मलबा वहाँ डलवाया जा रहा है ताकि पंप को थोड़ी सी मजबूती मिले और ज़्यादा शीघ्र हम उस पंप को चालू करें और लोगों को राहत। हाँ जी, जिन बारिश की वजह से जिन परिस्थितियों का आपको और आपके परिवार को सामना करना पड़ता है, आपकी क्या राय है उस बात पर? बारिश का मौसम प्रतिवर्ष आता है, लेकिन प्रतिवर्ष इतनी समस्या नहीं होती जितनी समस्या इस वर्ष हुई है, क्योंकि पानी सारा सामने खेतों में चला जाता था। आज वहाँ अवैध निर्माण के चलते हुए अब वो पानी सारा शहर के अंदर हमारे घरों में घुस रहा है। आप देख सकते हैं पूरी रसोई में घुसा हुआ है पानी, ये सारे कमरों में पानी घुसा हुआ है, सारा धान गीला हो चुका है, खाने के लिए आटा नहीं है हमारे पास, आटा तक गीला हो चुका है। पूरी बिल्डिंग यहाँ आप देख सकते हैं, पूरा पानी पूरी बिल्डिंग में भरा हुआ पड़ा है और पूरी बिल्डिंग बहने का खतरा, ढहने का खतरा बना हुआ है। और प्रशासन ने अभी तक कोई सुध बुध नहीं ली है हम लोगों की, वार्ड वासियों की, मोहल्ले वालों की, नगर वासियों की
सुबह से टेलीफोन किए जा रहे हैं नगर पालिका में, कोई जवाब नहीं मिला ईओ के द्वारा, ना एसडीएम के द्वारा और ना ही पुलिस प्रशासन के द्वारा। मजबूर होकर अब कलेक्टर साहब को फ़ोन किया गया है, अब वो देखो क्या व्यवस्थाएं करते हैं। लेकिन ये पानी अब हम इससे किस प्रकार निजात पाएंगे ये हम सोच के घबराते हैं, क्योंकि जरा सा बादल होता है और हम घबराने लगते हैं कि हमारा क्या होगा। तो इस प्रॉब्लम से हमें निजात दिलवाएं, ये अतिक्रमण हटवाएं, इसकी सुव्यवस्थित व्यवस्था करें, तब जा करके ये पानी अपनी व्यवस्थित तरीके से आगे पहुंच पाएगा। नहीं तो ये हमारे घरों में घुसता रहेगा और इसी तरह तबाही मचाता रहेगा और हमें जन हानि और माल हानि दोनों का अंदेशा बना हुआ रहता है। 24 घंटे हम जागते रहते हैं, हम रात में भी सो नहीं पाते हैं कि रात में यदि बारिश आई तो हमारा क्या होगा। ये नाम आपका? अब क्लियर दिख रही है।
पुष्कर आज की नगरी में ये जो अभी जमकर बरसात हुई है, इसके थोड़ा बताइए अपने बारे में। कैसे विवाद सब नेट मीडिया पे चल रहा है कि 1975 के बाद में बारिश आज लगभग 2 घंटे हुई है, उसके हिसाब से तो बहुत अच्छी बरसात हुई है। और इस तरह सबकी मनोकामना, और ऐसी बरसात अगर 2-3 हो जाए तो ओके, बहुत अच्छी बरसात हुई। सब बारिश का मजा ले रहे हैं यहाँ पे पुलिया पे। आपका नाम बताओ। जय पुष्कर जी, हरी दौलपुरिया।
है।